हेलो एवरीवन। ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ ବିଭକ୍ତି ଉପରେ କିଛି ଏମସିକ୍ୟୁଜ୍ କୁ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବା। ଏହାର ଥିଓରି କ୍ଲାସ୍ ଆମେ ଅଲରେଡି କରିଦେଇଛନ୍ତି। ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ ସେଇ କ୍ଲାସ୍ କୁ ଦେଖିନାହାନ୍ତି, ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ଭିଜିଟ୍ କରିକି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଥର ସେଇ କ୍ଲାସ୍ କୁ ଦେଖିନେବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଥିଓରି ଦେଖିନେବେ, ତାପରେ ଏଇସବୁ ଏମସିକ୍ୟୁଜ୍ କୁ ଇଜିଲି ବୁଝିପାରିବେ। ତ ଆଜି ଆମେ ଦେଖନ୍ତୁ କିଛି ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ତା ଉପରେ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍, ଆମର ବିଭକ୍ତି ଉପରେ। ଦେହ ଟିକେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଭଲ ନଥିଲା ରେ, ସେଥିପାଇଁ 5 ଦିନ ହେଇଗଲାଣି ଆମର କ୍ଲାସ୍ ଆସୁନଥିଲା। କଣ୍ଟିନ୍ୟୁଅସଲି ଏବେ କ୍ଲାସ୍ କରିବା, ଠିକ୍ ଅଛି, ଠିକ୍ଠାକ୍ ହେଇଗଲାଣି। ଏବେ ଆମେ ଯେମିତି କ୍ଲାସ୍ କରୁଥିଲେ, ଆମର ଯେମିତି କ୍ଲାସ୍ ଆସୁଥିଲା, ଏବେ ଆମର ସେମିତି କ୍ଲାସ୍ ଆସିବ। ତ ସମସ୍ତେ ଭିଡିଓକୁ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରିବେ, ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ସେୟାର କରିବେ, ଆଉ ଯେଉଁ ପିଲାମାନେ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଭିଜିଟ୍ କରୁଛନ୍ତି, ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ମଧ୍ୟ କରିନେବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍, ଈଶ୍ୱର ଆମ୍ଭମାନଙ୍କୁ ବିପଦରୁ ରକ୍ଷା କରନ୍ତି, ରେଖାଙ୍କିତ ପଦର ବିଭକ୍ତି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର। ବିପଦରୁ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି ଆମର ରୁ ଠାରୁ, ମାନଙ୍କ ଠାରୁ, ଇଏ କେଉଁ ବିଭକ୍ତିର ଚିହ୍ନ? ଇଏ ହେଉଛି ପଞ୍ଚମୀ ବିଭକ୍ତିର ଚିହ୍ନ। ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ସି ରହିବ ଆନ୍ସର। କ'ଣ ପଞ୍ଚମୀ ବିଭକ୍ତି? କେଉଁ କାରକରେ ଆମର କେଉଁ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ ଆମେ ଥିଓରି କ୍ଲାସ୍ରେ ପଢିଛନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉ ଥରେ କହି ରଖୁଛି, ମନେ ରଖିବେ ଏଇ ଜିନିଷକୁ। ଆମର କର୍ତ୍ତା କାରକରେ, କର୍ତ୍ତା କାରକରେ ପ୍ରଥମ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, କର୍ମ କାରକରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, କରଣ କାରକରେ ତୃତୀୟ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, ସମ୍ପ୍ରଦାନ କାରକରେ ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, ଉପାଦାନ କାରକରେ ପଞ୍ଚମ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, ସମ୍ବନ୍ଧ ପଦରେ ବା ଆମର ସମ୍ବନ୍ଧେ ଯୋଉଟା କୁହାଯାଏ, ସମ୍ବନ୍ଧେ ଆମର ଷଷ୍ଠୀ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, ଆଉ ଅଧିକରଣ କାରକରେ, ଅଧିକରଣ କାରକରେ ସପ୍ତମୀ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ। ଏଇ ଜିନିଷକୁ ମନେ ରଖିବେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ସୋ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ସି ରହିବ, ବିପଦରୁ ରୁ ଲାଗିଛି ମାନେ କ'ଣ ହେବ, ପଞ୍ଚମୀ ବିଭକ୍ତି ହେବ। ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍ ନମ୍ବର ଟୁ, ସ୍ୱର୍ଗକୁ ନିଶୁଣି ନାହିଁ, ରେଖାଙ୍କିତ ପଦଟି କେଉଁ ଅର୍ଥରେ ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହୋଇଛି? ସ୍ୱର୍ଗକୁ ମାନେ ଆମେ କହିପାରିବା ସ୍ୱର୍ଗ ପାଇଁ, ହେଲା, ସ୍ୱର୍ଗ ପାଇଁ। ତ ପାଇଁଟା ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ନିମିତ୍ତ ଅର୍ଥରେ ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ସି ରହିବ। ମନେ ରଖିବେ ଆମର କେଉଁ କେଉଁ ଅର୍ଥରେ ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, ଆମେ ଥିଓରି କ୍ଲାସ୍ରେ ପଢିଛନ୍ତି। କେବଳ 6ଟି କ୍ଷେତ୍ରରେ, 6ଟି ଅର୍ଥରେ କେବଳ ଆମର ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ। କ'ଣ କ'ଣ? ଦାନ ଅର୍ଥରେ ଚତୁର୍ଥୀ, ଦାନାର୍ଥେ, ତାପରେ ଆମର ନିମିତ୍ତ ଅର୍ଥରେ, ତାପରେ ଆମର ରୁଚିବା ଅର୍ଥରେ, ସମ୍ମାନ ଅର୍ଥରେ, ଯୋଗ୍ୟ ଅର୍ଥରେ, ଆଉ କ'ଣ, ନିବାରଣ ଅର୍ଥରେ। ଏହି କେବଳ 6ଟି ଅର୍ଥରେ ଦାନ, ନିମିତ, ରୁଚିବା, ସମ୍ମାନ, ଯୋଗ୍ୟ ଆଉ ନିବାରଣ, ଏହି 6ଟି ଆମର ଅର୍ଥରେ କ'ଣ ହୁଏ, ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ। ବାଦ ବାକି ଆମର ଯାହା ବି କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍ସରେ ଥିବ ସେ ଆମର ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି ହେବ, ବୁଝିହଉଛି। ତ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆନ୍ସର ହେବ ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ସି, ନିମିତ୍ତ ଅର୍ଥରେ ସ୍ୱର୍ଗକୁ ନିଶୁଣି ନାହିଁ ଆମର ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହୋଇଛି। ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍ ଥ୍ରୀ, ତାଙ୍କର ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଅଧିକ ଜ୍ଞାନ ରହିଛି। ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଦେଖନ୍ତୁ, ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଆମର କେଉଁ ବିଭକ୍ତି ହେବ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି, କ'ଣ, ରେ ଠାରେ, ମାନଙ୍କ ଠାରେ, କେଉଁ ବିଭକ୍ତିର ଚିହ୍ନ? ସପ୍ତମୀ ବିଭକ୍ତିର ଚିହ୍ନ, ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ଏ ରହିବ, ଇଏ ହେଉଛି ସପ୍ତମୀ ବିଭକ୍ତି। କୃପଣକୁ ଧିକ୍, ଧିକ୍ ଶବ୍ଦ ଯୋଗେ କେଉଁ ବିଭକ୍ତି ହୋଇଛି? ଧିକ୍ ଶବ୍ଦ ଯୋଗେ ଆମର ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, ମନେ ରଖିବେ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି। ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ବି ରହିବ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି। ଆମେ ପଢିଲେ କ'ଣ, ଆମର କେଉଁ କେଉଁ ଅର୍ଥରେ ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହୁଏ, ଦାନ, ନିମିତ୍ତ, ରୁଚିବା, ସମ୍ମାନ, ଯୋଗ୍ୟ, ନିବାରଣ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏହି କେବଳ 6ଟି ଅର୍ଥରେ ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ହେବ, ବାଦ ବାକି ଆମର ସବୁ ଅର୍ଥରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି ହିଁ ହେବ, ମନେ ରଖିବେ। ଏଇଟା ଦେଖନ୍ତୁ ଧିକ୍ ଅର୍ଥରେ, ସରି, ଆମର ଧିକ୍ ଶବ୍ଦ ଯୋଗେ, ତେଣୁକରି ଏଇଟା ଆମର କ'ଣ ହେଇଛି, ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି ହେଇଛି। ଏଠି ଚତୁର୍ଥୀ ବିଭକ୍ତି ମାରିବେନି, ଇଏ ହେବ କ'ଣ, ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଭକ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ଦେଖନ୍ତୁ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍ ନମ୍ବର ଫାଇଭ, ଲୋଭରୁ ମୃତ୍ୟୁ ହୁଏ, ଲୋଭରୁ ମୃତ୍ୟୁ ହୁଏ, ରୁ ଠାରୁ, ମାନଙ୍କ ଠାରୁ, କ'ଣ, ରୁ ଠାରୁ, ମାନଙ୍କ ଠାରୁ, ଇଏ ହେଉଛି ପଞ୍ଚମୀ ବିଭକ୍ତିର ଚିହ୍ନ, ପଞ୍ଚମୀ ବିଭକ୍ତି, ଅପସନ୍ ନମ୍ବର ଡି ରହିବ ଆନ୍ସର। ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍ ନମ୍ବର ସିକ୍ସ, ବିନା ବିଚାରରେ ଲୋକଟି ଦଣ୍ଡ ପାଇଲା,
बिना विचार रे द्वारा देई ए सब कह चिन्ह तृतीय विभक्तिर चिन्ह। सो ये देखो तो तृतीय विभक्ति तो हम किंतु क्यों अर्थरे हम देखु बिना लगी देखु बिना शब्द जगे तृतीय ऑप्शन नंबर ए रही आंसर बिना शब्द जगे तृतीय। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन सेवेन तुमर अलणा कथार मोर प्रयोजन ना कथार ही आमर क्यों विभक्ति ये देखु रे ठारे मानक माने सॉरी रे द्वारा दे कौन तृतीय विभक्ति चिन्ह ये तो सप्तमी विभक्ति ही ना ऑप्शन रे। सो देखो ये तृतीय विभक्ति हम आउ अर्थ मन रखिए प्रयोजन अर्थ कौन ये प्रयोजन लगी सो प्रयोजन अर्थ तृतीय। क्वेश्चन नंबर एट शिशुटी भकरे कांदुची भकरे भकरे माने कौन भक द्वारा आम कही पार भक द्वारा सॉरी भक द्वारा भक आम कही पार सी भकरे कांदुची हेला भकरे कांदुची तो देखंतु भकरे आमर कौन हम कारण को गोटे बुझुची भक कारण रु ये कौन कांदुची ऑप्शन नंबर बी हम हेतु अर्थरे तृतीया हेतु अर्थरे तृतीया शिशुटी भजन सॉरी शिशुटी भकरे कांदुची। नेक्स्ट देखंतु क्वेश्चन नंबर नाइन अपराधी को दंड मिलवा उचित ये देखंतु अपराधी को मानंकु ए सब आमर कहार चिन्ह ये होची आमर द्वितीय विभक्तिर चिन्ह ऑप्शन नंबर ए रहिबो आंसर। चतुर्थी मारे चतुर्थी आमर क्यों छोटी क्षेत्र रुए कहली केवल से ही अर्थ जो बुझौब से केवल चतुर्थी विभक्ति मारे अदरवैज चतुर्थी विभक्ति करें ठीक अच्छे द्वितीय विभक्ति हम सब जगह ये देखो द्वितीय विभक्ति हम आमर क्यों अर्थ में उपयुक्त अर्थ में द्वितीय कौन उपयुक्त अर्थ में द्वितीय ऑप्शन नंबर ए रहिबो आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन जाओ काली संध्या बेलू आसब जाओ काली संध्या बेलू आसब संध्या बेलू ये आमर क्यों विभक्ति कुंकु मानंकु आमर कौन कुंकु मानंकु ये होची द्वितीय विभक्तिर चिन्ह द्वितीय विभक्ति किंतु देखंतु एटा आमर क्यों अर्थ रही सप्तमी विभक्ति परिवर्ते द्वितीय आमे कहि परबा सप्तमी विभक्ति माने आमे जदि कहिबा जाओ जाओ काली संध्या बेले आसिब जदि आमे कहिबा काली संध्या बेले आसिब संध्या बेले कहिले एडी सप्तमी विभक्ति हबो सप्तमी विभक्ति हम संध्या बेले कहले सप्तमी विभक्ति हम कि संध्या बेल को जेहेतु कु लगी सरी एडजस्ट करचुअली थंडा टा छाड़ी ओके तो देखो संध्या बेल को कहला मैंने कौन हम ये द्वितीय विभक्ति संध्या बेले हेले कौन हम सप्तमी विभक्ति हम सप्तमी विभक्ति परिवर्तन कौन है द्वितीय विभक्ति ऑप्शन नंबर सी रही आंसर। ये सब जिनस को मानने ठीक भाव बुझापी थ्योरी क्लास को देखिए ओके थ्योरी क्लास को देखने वे देखो इलेवेन नंबर क्वेश्चन थर को थर तुम्हें कथा बदलाऊ कहीं थर को थर मान आम कही पार कौन बारंबार आम कही पार बारंबार मान बारंबार टा आम कौन बिप्सा अर्थ रे बिप्सा अर्थ रे द्वितीय थर को थर तुम कथा बदलाऊ कहीं बारंबार बिप्सा अर्थ कहुए वर्ष को वर्ष दिन कु दिन ये सब कौन बिप्सा अर्थ में हुए ऑप्शन नंबर बी रही करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखो ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन साधु संथ को अन्न वस्त्र देवा उचित साधु संथ को अच्छा अन्न वस्त्र आम दान अर्थ कौन हुए चतुर्थी विभक्ति ऑप्शन नंबर बी रही आंसर संप्रदान कारक चतुर्थी विभक्ति हुए मन रखिए। नेक्स्ट देखो 13 क्वेश्चन निया को पानी दरकार निया को मानक कौन चतुर्थी विभक्ति हम ये चतुर्थी विभक्त विभक्ति देखो चतुर्थी विभक्ति तो आमको देखु यहाँ देखो निवारण अर्थ में चतुर्थी कौन निवारण अर्थ में चतुर्थी। नेक्स्ट देखु सैनिक मैंने देश को शत्रु ठार रक्षा करती रूठारू मानक पंचमी पंचमी किंतु देखु आम कही पार रक्षार्थक रक्षा करती मान रक्षार्थक शब्द जगे पंचमी ओके क्यों कारक क्यों विभक्ति हुए बास से जिनस को मन रखिए क्यों अर्थ में कौन विभक्ति हूँ से जिनस को इजिली देखिले ऑप्शंस को जानी पारे। 15 नंबर क्वेश्चन देखो
गरुड़ पक्षी मानंकर अधिपति, गरुड़ पक्षी मानंकर अधिपति निर्धारण अर्थ रे ऑप्शन नंबर सी रहिबो आंसर। निर्धारण अर्थ माने कोन जानि परतंती ना गोटे जे कोनोसी जाति देखंतु, निर्धारण अर्थ माने कोन गोटे जे कोनोसी हमर जाति कहि परिबा बा आमे कहि परिबा गुण कहि परिबा किंबा आमे कहि परिबा क्रिया भी कहि परिबा, एही नाम द्वारा आमर समुदाय गोटे पृथक करबाकु अलगा करबाकु ताको कोन कहा जाय निर्धारण बोली कहा जाय। बुझि होछि निर्धारण गरुड़ पक्षी मानंकर अधिपति कहिले ये कोन हबो निर्धारण अर्थ रे कोन हबो षष्ठी विभक्ति हबो। ठीक अछि निर्धारण अर्थ 16 देखंतु, क्षत्रिय मान क्षत्रिय मानंक भितरे राजपूत माने वीर थिले, क्षत्रिय मानंक भितरे ये देखंतु गुटे जाति रे हमर निर्धारण करूछि निर्धारण अर्थ रे सप्तमी हैला। क्षत्रिय मानंक भितरे अंडरलाइन रहिबो निर्धारण अर्थ रे कोन हबो सप्तमी विभक्ति हबो। नेक्स्ट देखंतु गुण मानंक मध्यरे परोपकार श्रेष्ठ, गुण मानंक मध्यरे परोपकार श्रेष्ठ अच्छा ये भी हमें कहि परबा निर्धारण सप्तमी ऑप्शन नंबर ए। ठीक अछि ये गुटा हमर देखंतु गुण को से पृथक करूछि परोपकारटा गुटा कोन गुण मानंक मध्यरे हमर परोपकारटा श्रेष्ठ ये गुटा हमर गुण को निर्दिष्ट भाबर से अलगा करूछि बा पृथक करूछि तेणुक आम कही निर्धारण अर्थ रे सप्तमी। नेक्स्ट देखु 18 नंबर क्वेश्चन, भक्त सहित भगवान मधुर संपर्क थाए, भक्त सहित भगवान अच्छा आम कही सौहार्थक जग षी र लगे मान तो षी हम ना भक्त भक्त भगवान सहित सौहार्थक शब्द जगे षी बुझी होची। तापर देखु क्वेश्चन नंबर 19, पिलांकु मीठा जिनिस स्वाद लगे रुचि अर्थ रे जना पडुची ओके रुचि अर्थ रे कोन चतुर्थी कुंकु मानंकु चतुर्थी, माडो थारु कठोर वचन अधिक यंत्रणादायक रु थारु मानंक थारु कोन रे रु थारु मानंक थारु होची हमरो पंचमी विभक्ति रो चिन्ह। तो एटा देखंतु गोटे तुलना करा जायची हैला माडो थारु वचन अधिक यंत्रणादायक तुलना करा जाय छी आ ताको कोन कह जाय अपेक अपेक्षार्थे पंचमी बोली मध्य कह जाय तुलना अर्थ रे पंचमी बा अपेक्षार्थे पंचमी ऑप्शन नंबर सी रहिबो आंसर। ऑप्शन नंबर सी सॉरी सी नहे हेतु अर्थ रे हबनी ये हबनी आमे कहि परिबा तुलना अर्थ रे पंचमी जेउटा एटा तुलना करा जाय छी ना माडो ठारु कठोर वचन अधिक यंत्रणा देयक कठोर वचन सहित माडो को तुलना करा जाय छी तेणु करी तुलना अर्थ रे पंचमी हबो आउ देखंतु तुलना को तुलना अर्थ रे हमर पंचमी ताकु कहा जाय अपेक्षार्थे पंचमी बोली मध्य कहा जाय। सो ऑप्शन नंबर डी रहिबो बोथ ए एंड बी हेतु अर्थ रे हबनी हेतु माने तो ये हमर गोटे कारण जोटी हमको गोटे कारण बुझौथिबो सेठी केवल हेतु अर्थ रे हबो ऑप्शन नंबर डी रहिबो आंसर। गुण रे हीन लोक केउठी सम्मान पाएनी गुण रे हीन लोक अच्छा गुण रे हाँ एठी देखंतु लागिछि एटा हमर हीन लागिछि हीन शब्द जगे कौन है तृतीया है आमर रे द्वारा दे ये सब कौन तृतीया विभक्तिर चिन्ह। नेक्स्ट देखो 22, मंदिर को किसी साहय मगुचु मंदिर को किसी साहय मगुचु माने आम कही पार मंदिर पाई आम किसी साहय मगुचु तेणुक आम कही पार निमित्त अर्थ रे चतुर्थी बुझी होची निमित्त अर्थ रे चतुर्थी। क्वेश्चन 23, जमिति दियो को समिति पूजा अच्छा यज्ञ अर्थ रे जानि परचंती केमति होउची यज्ञ अर्थ रे जमिति दियो को समिति पूजा, प्राणी को प्रति दया रखो सत्य प्रति अनुरक्त हो प्राणी को माने कोन प्राणी को रोटा हमरो कोन षष्ठी विभक्ति रो चिन्ह षष्ठी विभक्ति सत्य प्रति माने सत्यर प्रति अनुरक्त हो ऑप्शन नंबर सी रहिबो आंसर। पुओ को असत पथरु बारण कर पुओ को असत पथरु अच्छा रु ठारु मानंक ठारु हमर कोन पंचमी पंचमी तो किंतु केउ अर्थ रे देखंतु निवारणार्थक ये रहिबो ऑप्शन नंबर ए बारण कर कहिछि तो देखंतु निवारणार्थक क्रिया जगे पंचमी विभक्ति हबो आंसर। चाउड़ किलो 30 टंका चाउड़ किलो
मूल्य अर्थरे जानिपारछन्ती केमती होउची केउ अर्थरे अर्थरे हमरो केउ अर्थरे होउची केउ विभक्तिटा रहउची केउ विभक्ति होउची सेइटा इजीली जानि परिबे ऑप्शंस को देखले जानि परिबे। ओके केवल केउ कारक करे केउ विभक्ति होउची सेइटा होउची मोस्ट इंपोर्टेंट ताकु माने रखिबे इजीली फाइंड आउट करि परिबे ऑप्शन देखिकि केउ अर्थरे केउ विभक्ति होउची। नेक्स्ट देखंतु 27 प्रभु मोर गुहारी शुणंतु संबोधन करछन्ती ऑब्वियसली ए चिन्ह लगी कौन हम संबोधन रे प्रथमा विभक्ति। नेक्स्ट देखो 28 बाटो इटी पानी पीउछी बाटो इटी पानी पीउछी एटे देखो बाटो इटी ये कौन कर्ता ये क्रिया पानीटा कौन कर्म तो आम कही पार कर्म कारक द्वितीया ऑप्शन नंबर सी रही है करेक्ट आंसर। 29 देखो भुवनेश्वर को धौड़ी निकट भुवनेश्वर को धौड़ी अच्छा कौन दूर आउ निकट अर्थ द्वितीया कुंकु मानकु कौन द्वितीय विभक्ति चिन्ह आईटा कौन भुवनेश्वर को भुवनेश्वर धौड़ी कौन दूर आउ निकट अर्थ द्वितीया कोणार्क कारुकार्य पूर्ण मंदिर मानकर मथामणि अच्छा हाँ देखु कोणार्क कारुकार्य पूर्ण मंदिर मानकर रंकर मानकर कौन षष्ठी विभक्ति चिन्ह तो देखो अनेक गोटे को बाछवा को कौन कह निर्धारण कहुए कहली टी पूर्व भी तो ये देखो आम निर्धारण अर्थ में कौन षष्ठी मंदिर मानक भितर कोणार्क मंदिर कथा कह जा कोणार्क मंदिर को आम कौन कह जाए ब्लैक पगड़ा कह जाए ना ह्वैट पगड़ा कह जाए कमेंट सेक्शन में जनइबे तो यहाँ जीके क्वेश्चन रही है। सो ये आम ओडिया ग्रामार विभक्ति उपर 30 क्वेश्चन थिला डिस्कशन कले आम कहार केते मार्क रहिला कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जनइबे आई सब जिन जदि भी बुझी पारे फास्ट जाए थियोरी क्लास को देखने ओके थियोरी देखने इजिली बुझी पारे ये सब क्वेश्चन को समस्त गोटे क्लास को लाइक करेंगे सांग मान सहित सेयार करेंगे आ चैनल को नुआ थिले सब्सक्राइब मध्य करिने आज पई एतिकी रहुची लव यू ऑल जय जगन्नाथ।